वैश्विक महामारी बना कोरोना फैलता ही जा रहा है। ऐसे में हम सलोनी परिवार की ओर से आपकी सेहत के लिए फिक्रमंद हैं। कोरोना कमज़ोर इम्यूनिटी सिस्टम वालों के लिए ज़्यादा खतरनाक है। इससे बचने के लिए आप निमोनिया या ठंड के लक्षण जैसे बहती नाक और खांसने वाले लोगों से दूर रहें। घर से बाहर पूरा समय मास्क लगाएं। बिना धुले हाथों से अपनी आँखें, नाक और मुंह को टच नहीं करें। अपने हाथ साबुन से कम 20 सेकंड तक दिन में कई बार धोएं। अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर साथ रखें। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और आरोग्य सेतु ऐप भी ज़रूर इंस्टॉल रखें। तो प्लीज़ ये कुछ सावधानियां हैं जिन्हें आपको फॉलो करना ही चाहिए, क्योंकि कोरोना की अभी तक कोई वैक्सीन नहीं बनी, पर आयुर्वेद के जरिए हम आसानी से अपनी इम्यूनिटी बूस्ट कर सकते हैं। इसके लिए मैं आज आपको सलोनी कच्ची घानी किचन की तरफ से एक बहुत ही ज़रूरी रेसिपी बताने जा रही हूँ, जो है एक आयुर्वेदिक काढ़ा, जिसका जिक्र भारत सरकार के आयुष मंत्रालय की वेबसाइट पर भी है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक पैन में पानी गर्म होने रखेंगे। मैंने करीब 1 कप पानी लिया है। पानी में हम इंग्रेडिएंट्स तभी डालेंगे जब इसमें बॉईल आ जाएगा। देखिए हमारा पानी बॉईल हो चुका है। अब इसमें मैं सबसे पहले कुछ तुलसी के पत्ते डालूंगी। तुलसी लीव्स इज रिच इन प्रोटीन एंड फाइबर। इसके अलावा इसमें विटामिन ए, सी, के, कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन, बहुत सारी चीज़ें पाई जाती हैं। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे जिंजर। मैं यहाँ फ्रेश जिंजर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें ड्राइड जिंजर या शुंठी भी डाल सकते हैं। जिंजर हम इसलिए डालते हैं क्योंकि इसमें नेचुरल ऑयल्स होते हैं। जिंजर में जो नेचुरल ऑयल है उसमें एक है जिंजरॉल, जिसकी बहुत ही अच्छी एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं, जो हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी हैं। न केवल ये एक बहुत अच्छा एरोमा देगा इस काढ़ा को, बल्कि हमारे सेहत के लिए भी ये बहुत ही ज़रूरी है। ये जिंजर और तुलसी को हम करीब तब तक उबालेंगे जब तक इसमें और उबाल ना आ जाए। देखिए अब हमारी पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच दालचीनी। दालचीनी इज़ रिच इन फाइबर एंड कैल्शियम। फिर हम डालेंगे इसमें 1 चम्मच काली मिर्ची। काली मिर्ची इज़ रिच इन विटामिन B9। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मुनक्का। मुनक्का हमारी शरीर में एसिडिटी को कंट्रोल करने में हेल्प करता है, क्योंकि इसकी बहुत ही कूलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये हमारे गले को भी बहुत आराम पहुंचाता है। ये सारे ही इंग्रेडिएंट्स पूरे शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। काढ़े में सबसे ज़रूरी चीज़ होती है इसको बॉईल करना, क्योंकि जब हम बॉईल करते हैं इन सभी इंग्रेडिएंट्स को तो इसके सारे जो अंदर नेचुरल चीज़ें हैं वो पानी में आ जाती हैं, और जब हम काढ़ा पीते हैं तो वो हमें बहुत ही फ़ायदा पहुंचाती है। हमने जितना पानी डाला था उसका आधा हो चुका है। इसका मतलब काढ़ा हमारा लगभग तैयार है। अब हम इसे छानेंगे। मैंने काढ़ा छान लिया है। अब हम इसमें 1 चम्मच नींबू डालेंगे। नींबू इज़ रिच इन विटामिन सी। उसमें अब हम 1 चम्मच शहद डालेंगे, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और इस काढ़े का स्वाद भी बढ़ाता है। ये बन गया हमारा आयुर्वेदिक काढ़ा। ये हमारे वात और कफ को पैसिफाई करता है, डाइजेशन को स्टिमुलेट करता है और इम्यूनिटी बूस्ट करता है। इसको आप अपनी फैमिली के साथ रोज़ बना के पीजिए। एंड प्लीज़ स्टे सेफ एंड हेल्दी।